अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माय चैनल मसालेदार मंजिल विद अलीशा आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी मसालेदार ढाबा स्टाइल जो है माश की दाल लेकर आई हूँ रेसिपी बहुत टेस्टी बनकर ये तैयार होती है दाल माश हमारी देख सकते हैं आप कितना अच्छा है इसका कलर आया टेक्सचर है ढाबा स्टाइल दाल माश बहुत यमी बनकर चलिए आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने जो है दाल माच ली थी इसको एक घंटा पहले भिगो दिया था आप देख सकते हैं बेहतरीन किस्म की ये जो है बिक चुकी है अब इसमें मैंने सिर्फ हल्दी फन टी स्पून शामिल किया और नमक शामिल करूँगी और इसे बॉईल कर लूँगी ऊपर से जो धाग आएगी उसको मैं रिमूव कर लूँगी साथ साथ तो इसको हम तकरीबन जो है नाइन्टी फाइव परसेंट कुक कर लेंगे बाकी हम इसको हम छाली में कुक कर लेंगे अच्छे से इसको कुक करेंगे ताकि जो हमारे ये दाने दाने ज़्यादा कुक कर लेंगे तो हलवा बन जाएगा नाइन्टी फाइव परसेंट आपने जब मैं आपको चेक कराऊंगी जब ये देख सकते हैं आप बेहतरीन किस्म की जो हमारी दाल माँ जो है, है गल चुकी है बस इतनी ज़्यादा ही हमने कुक नहीं करना नहीं तो ये हलवा बन जाएगा इस पॉइंट चूल्हा बंद कर दूँगी कढ़ाई लूँगी इसमें जो है मैंने ऑयल शामिल किया है इसको गर्म होने दूँगी गरम जब कढ़ाई हो जाए ऑयल गरम हो जाएगा तो इसमें मैं प्याज शामिल कर दूंगी और प्याज को जो है अच्छा सा गोल्डन सा कलर आने तक फ्राई करूँगी घी में देख सकते हैं ब्रिक ब्रिक मैंने प्याज जो है कट किए आप इसको चॉप भी कर सकते हैं प्याज को जब प्याज जो है हमारा बेहतरीन किस्म का गोल्डन सा कलर आ जाएगा प्याज पे इसमें लहसुन डाल दूंगी साथ ही लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करने के बाद साथ ही पानी का छीटा लगा दूँगी ताकि जो प्याज है वो ज़्यादा ब्राउन ना हो और इसका कलर भी आ जाए इससे साथ ही टमाटर शामिल कर दूँगी इसकी बुनाई करूँगी टमाटर नरम होने होने तक फिर इसमें स्पाइसेस ऐड करूँगी देख सकते हैं आप साथ साथ इसकी बुनाई करूँगी अच्छे से जो है टमाटर को सॉफ्ट कर लेना है हल्का सा पानी का छींटा लगा के ताकि मसाला अच्छा सा हमारा बन जाए इसमें खुश्क धनिया जीरा और कसूरी मेथी कसूरी मेथी शामिल करने से इसका जो है टेस्ट बहुत ही अच्छा है इन्स हो जाता है साथ ही जो है मैंने कुटी हुई जो है कुंडी में लाल मिर्चें शामिल किए हैं आप पाउडर भी शामिल कर सकते हैं जिस कटोरी में मसाले निकाले थे उसमें पानी डाल के थोड़ा सा पानी शामिल कर दिया हल्दी क्योंकि मैंने जब दाल बॉईल की थी तब भी हल्दी शामिल की थी तो थोड़ी सी हल्दी शामिल करूँगी और नमक भी जायके के हिसाब से चेक कर लीजिएगा दाल में भी हमने शामिल किया था तो ज़्यादा ना हो जाए अच्छे से बुनाई करने के बाद इसमें जो है दाल हमने जो बॉयल की थी आप देख सकते हैं ज़रा सी हमारी दाल माँ जो हलवा नहीं हुई है बेहतरीन दाने दाने इसके अलग है इसको मसाले में शामिल करके अच्छे से मिक्स करूँगी और इसको कुछ देर दम पे तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए रख दूँगी दम बेहतरीन किस्म की जो इसमें थोड़ी बहुत कसर थी वो भी ख़त्म हो चुकी है ये हमारी दाल माश बनकर तैयार हो चुकी है इसमें अब गार्निश करेंगे हरी मिर्चों से अदरक भी शामिल कर सकते हैं जुड़े कट किया हुआ हरा धनिया शामिल करेंगे थोड़ा सा गरम मसाला शामिल करेंगे और ये हमारी ढाबा स्टाइल जो है दाल माश बनकर तैयार हो चुकी है बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होती है इसको आप चपाती के साथ तंदूरी रोटी के साथ आप इसको एंजॉय करें बहुत खास तौर पर गर्मियों की दोपहर में बहुत ज्यादा टेस्टी लगती है ये दाल माश साथ रायते के आप इसको घर पर ही इंजॉय कर सकते हैं ढाबा स्टाइल दाल माश आप इसका कलर टेक्सचर चेक कर सकते हैं इसको कुछ देर ढक दूंगी ताकि जो है वो गरम मसाला जो शामिल किया उसका अच्छा सा रोमा आ जाए ये अब हमारी दाल माश बिल्कुल बनकर तैयार है इसकी प्लेटिंग करेंगे और सर्व करेंगे आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अल्लाह हाफिज़